Morning, my dear lovely kids. How are you all? I hope you all are fine, taking good care of yourself. As you all don't know me, I am Bonisha Hundwani. I will be taking English classes. I hope you all have taken a long break. All of you have enjoyed your vacations. Now it's a high time to study. So today I'm going to cover up with a new topic, that is singular and plural noun. So before I'm going to start up with the topic, I would like to tell you that you all have to purchase the books as soon as possible. If you have purchased, then well, good, and those who haven't purchased, please make sure to purchase it ASAP, as soon as possible, so it becomes easy for you to understand each and every topic. Now let's start with the new topic. Now topic is noun. What is a noun? A noun is the name of a person, place, animal, or a thing. So you know what is a noun? Noun is a name of a person. What is person? Person means human being, means insan, as you all are person. Yes, the living being. Place, any place. It can be any place. School is also a place. Park is also a place. Taj Mahal is also a place. Animal, as you all know, animal, dog, cat, tiger, lion. Thing can be non-living thing, like bottle, book, table, cap, means non-living thing. So now I'm going to cover up with the topic, that is singular noun and plural noun. So what is singular noun? A noun that names one person, one animal, one place, one thing is a singular noun. So what is singular noun? A noun that names one person. If you talk about one person, one place, one animal, or one thing, then it is a singular noun. Like a boy, I'm talking about a single boy. I'm ek boy ke baad. A cat, in this I'm talking about a single cat, ek hi cat. A tree, in this I'm talking about a single tree, ek tree. A bag, isme hum ek hi bag ki baat kar rahe hain. Now what is plural noun? A noun that names more than one person, animal, place, or thing is called a plural noun. For example, boys, B-O-Y-S. Can you see the difference in this a boy? In this as is not added. Boys, as is added. So it means more than one boy, ek se zyada boy ki baat kar rahe hain. So it is a plural noun. If we talk about cats, cats, so it is more than one cat, ek se zyada cat ke bare mein baat kar rahe hain. Trees, trees, so in this we are talking about more than one tree. Bags, B-A-G-S, bags, in this we are talking about more than one bag. So what we have learned? Noun is the name of a person, place, animal, or thing. And today we are covering with the two topics, that is singular noun and plural noun. What is singular noun? A singular noun that names one person, one animal, one place, or one thing, it is a singular noun. Jab hum kisi ek person,
एक प्लेस, एक एनिमल और एक चीज की बात करते हैं तो उसे हम सिंगुलर नाउन कहते हैं. अ नाउन दैट नेम्स मोर देन वन पर्सन, एनिमल, प्लेस और थिंग. जब हम किसी एक से ज़्यादा पर्सन की, एक से ज़्यादा एनिमल की और एक से ज़्यादा प्लेस की बात करते हैं तो उसे बोलते हैं प्लूरल नाउन. नोट, वी ऐड एस टू द नाउन टू मेक टू शो द प्लूरल फॉर्म. हम सिंगुलर फॉर्म से प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए उस वर्ड में एस ऐड करते हैं. प्लूरल शो करने के लिए हम क्या करते हैं उसमें, एड एस, मतलब एस को जॉइन करके लिख देते हैं. हम एस ऐड करते हैं. समझ में आ गया आप लोगों को? डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट इज सिंगुलर नाउन एंड प्लूरल नाउन? नाउ लुक एट दिस. सिंगुलर, सिंगुलर मीन्स वन, सिंगुलर मीन्स वन, सिंगुलर मीन्स वन. प्लूरल मीन्स मोर देन वन. सिंगुलर मीन्स वन. जब भी हम एक चीज के बारे में बात करते हैं तो उसे बोलते हैं सिंगुलर. प्लूरल मीन्स मोर देन वन. जब हम किसी भी एक से ज्यादा चीज के बारे में बात करते हैं तो उसे बोलते हैं मोर देन वन और मैनी. उसे मोर देन वन भी बोलते हैं और मैंने भी बोलते हैं. कैन यू सी व्हाट इज दिस? अ बुक. एक बुक के बारे में बात कर रहे हैं. कैन यू सी ना? नाउ यू कैन सी ओवर हियर वन बुक, टू बुक, थ्री बुक्स. व्हाट वी हैव डन? टी एच आर डबल ई थ्री बी डबल ओ के एस. सो व्हाट यू हैव सीन, यहां पर एक बुक थी तो क्या लिखा था हमने? अ बुक. जब हम किसी एक चीज के बारे में बात करते हैं तो इधर वी कैन राइट वन बुक, बट हम इसे भी ये भी लिख सकते हैं अ बुक. एक चीज के बारे में बात करें अ बुक. सो व्हाट वी हैव रिटन? थ्री. कितनी बुक्स हो गई? थ्री. एंड व्हाट वी हैव डन? बुक के साथ एस एड कर दिया. मीन्स ये कौन सी फॉर्म हो गई? प्लूरल. कौन सी फॉर्म हो गई? प्लूरल. Now we're talking about a ball. कितनी बॉल दिख रही है आपको? एक ही बॉल दिख रही है बेटा? Yes or no? So in this picture you can see only a ball. अब हम बॉल काउंट करेंगे. वन बॉल, टू बॉल, थ्री बॉल, फोर बॉल, फाइव बॉल्स. तो हमने क्या लिखा? F I V E, फाइव. B A डबल L S. तो हमने बॉल के साथ एस ऐड कर दिया और बता दिया कितनी बॉल्स हैं. ये मोर देन वन है. मोर देन वन का मतलब होता है एक से ज्यादा. सो दिस इज प्लूरल, दिस इज सिंगुलर. अ पेंसिल. हम कितनी पेंसिल के बारे में बात कर रहे हैं अभी? एक पेंसिल के बारे में. यहाँ पर कितनी पेंसिल है? टू पेंसिल्स. पी ई एन सी आई एल एस. कैसे बताया कि दो हैं? इसमें हमने एस एड कर दिया. सो दिस इज अ प्लूरल फॉर्म. नाउ अगेन लुक एट द अदर एग्जाम्पल्स. अ हाउस. एक ही घर दिख रहा है आपको? यस और नो? नाउ वी लुक हियर. वन हाउस, टू हाउस, थ्री हाउस, फोर हाउस. हम इसे फोर हाउस भी लिख सकते हैं? नहीं. वी हैव रिटन मैनी हाउसेस. एक से ज्यादा घर है ना, तो हम या तो उसको लिख सकते थे फोर हाउसेस या मैनी हाउसेस. एक से ज्यादा है तो वी कैन राइट मैनी हाउसेस. एच ओ यू एस ई एस. एस एड कर दिया ना, इसमें मैनी भी लिख सकते हैं. अ फ्लावर. अ फ्लावर. एक ही फ्लावर है. वन फ्लावर, टू फ्लावर, थ्री फ्लावर, फोर फ्लावर, फाइव फ्लावर, सिक्स फ्लावर्स. यू कैन राइट सिक्स फ्लावर्स और मैनी
फ्लावर्स इट मीन्स मोर देन वन, एक से ज्यादा है तो हम इसे मैनी फ्लावर्स भी लिख सकते हैं और सिक्स फ्लावर्स भी लिख सकते हैं। कितने बॉय की बात हो रही है, एक बॉय की। अब यहाँ देखो, वन टू थ्री फोर फाइव। सो ओवर हियर व्हाट वी हैव डन, वी हैव सीन मैनी बॉयज, एक से ज्यादा बॉयज दिख रहे हैं आप लोगों को। कैन यू सी, यू कैन राइट फाइव बॉयज और इधर यू कैन राइट मैनी बॉयज। सो आपने क्या किया, बी ओ वाई एस, एस ऐड कर दिया, इससे क्या पता लग रहा है, मैनी बॉयज। अ ट्री, एक ट्री है ना। अब हम कितने ट्रीज देख रहे हैं, वन टू थ्री फोर, फोर ट्रीज भी लिख सकते थे और मैनी ट्रीज। सो इससे आपको क्या समझ में आया, व्हेन वी टॉक अबाउट वन देन इट इज सेड सिंगुलर नाउन, जब हम एक से ज्यादा के बारे में बात करते हैं तो उसे प्लूरल नाउन कहते हैं। और प्लूरल नाउन बनाने के लिए वी हैव टू ऐड एस टू द सिंगुलर नाउन, हमें सिंगुलर नाउन में ऐड एस कर, हमें एस ऐड करना पड़ता है। आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड। सो किड्स, आई विल बी बैक अगेन विद अनदर वीडियो, टिल देन revise it and see you. Take care.